कर रहा है ये आइडल में। ये भी अपना परफेक्ट है। ये स्पार्क प्लग से हटा के इसको मैंने बॉडी पे कर दिया हो तो अभी गाड़ी ये मिसिंग नहीं कर रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो। अभी देख लीजिए, इसमें स्पार्क प्लग पे लगाते ही ये गाड़ी मिसिंग कर रहा है। चारों का करंट तो बरोबर है, बट 2 नंबर सिलेंडर और 3 नंबर सिलेंडर में अपने को प्रॉब्लम लग रहा है इसका। तो मैं इसका स्पार्क प्लग खोल के चेक करने वाला हूँ। इसके लिए मिसिंग कर रहा है, यहाँ पे देख सकते हो। ये एक बेटा देख सकते कैसा ब्लॉक हो चुका है। तो इसमें क्या है ना, 3 नंबर सिलेंडर में इसका स्पार्किंग बरोबर नहीं हो रहा है। इसके लिए अपना गाड़ी ये मिसिंग कर रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो। इसमें हमने कुछ एक्स्ट्रा पार्ट कोई डाला नहीं, सिर्फ स्पार्क प्लग को क्लीन करके फिटिंग कर दिया, क्योंकि उसका पॉइंट जो है ना, पॉइंट ब्लॉक हो गया था। इसकी वजह से ये मिसिंग कर रहा था।